बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल किचन विद ज़ैनब। आज मैं अपने किचन में लेके आई हूँ क्रिस्पी से पोटैटो ट्विस्टर्स की रेसिपी। बहुत ज़्यादा मज़ेदार बनते हैं। अगर आपका कुछ स्पाइसी और क्रिस्पी खाने को दिल कर रहा है और बहुत ज़्यादा मेहनत करने को भी दिल नहीं कर रहा है तो ये रेसिपी आपके लिए चंद ही मिनटों के अंदर तैयार हो जाते हैं। बहुत ज़्यादा क्रिस्पी भी बनते हैं और मज़ेदार भी बनते हैं। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। तो रेसिपी को करते हैं स्टार्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले जो है वो यहाँ पे मैंने ले लिए हैं आलू। 3 अदद मैंने आलू लिए हैं, छोटे साइज़ के, बड़ा साइज़ नहीं है, बहुत ज़्यादा मीडियम सा साइज़ है। ये मैंने ले लिए हैं, अभी धोए नहीं हैं। इनको हम सबसे पहले पीलर की मदद से अच्छी तरह से ऊपर से छील लेंगे और इसका छिलका जो है वो सारा हम अच्छी तरह से रिमूव कर देंगे। जब यहाँ पे हमने तीनों आलू को अच्छी तरह से छील लिया है तो छीलने के बाद आपने इनको धोना भी बिल्कुल भी नहीं है, थोड़ा सा साइड पे करेंगे और यहाँ पे हम अपना कटर लेंगे, पोटैटो कटर। इसकी मदद से हम अपने सारे आलू की कटिंग कर लेंगे। इसकी मदद से जो है वो आलू के जो है वो बारीक बारीक कट होते हैं। छुरी की मदद से भी आप कर सकते हैं, लेकिन छुरी से ना थोड़े से मोटा साइज़ हो जाता है। हमें बिल्कुल बारीक साइज़ चाहिए, बिल्कुल इसी साइज़ के अंदर हमें पोटैटो चाहिए, बहुत ज़्यादा बारीक सी स्लाइसेस। यहाँ पे मैंने बारीक बारीक साइज़ के अंदर सारे पोटैटो को कट करके तो रख लिया है। इसको साइड पे करेंगे। यहाँ पे एक बाउल के अंदर हम पानी ले लेंगे, ढेर सारा पानी लिया है। इसके अंदर सारे पोटैटो के पीसेस ऐड कर देंगे। सारे पीसेस डालने के बाद आपने अच्छी तरह से इनको हाथों की मदद से मसल के धो लेना है, ताकि इनके ऊपर अगर थोड़ी बहुत मिट्टी वगैरह जो लगी हुई है वो सारी अच्छी तरह से साफ़ हो जाएं। और धोने से इनकी शाइनिंग भी ज़्यादा हो जाती है। और आपने अच्छी तरह से इनको धो लेना है। धोने के बाद आपने सारे पीसेस जो हैं वो निकाल के तो साइड पे कर देने हैं। एक दफ़ा धो लें, दूसरी दफ़ा आपने फिर एक दफ़ा पानी डाल के अच्छी तरह से इनको धो लेना, ताकि कोई मिट्टी वगैरह ना रहे। धोने के बाद आपने यहाँ पे एक इसको टोकरी जो है वो स्टेनर टाइप मेरे पास टोकरी है, उसके अंदर मैंने डाल दिया है, ताकि अच्छी तरह से खुश्क हो जाए और पानी सारा जो है वो निकल कर नीचे की तरफ चला जाए और पोटैटो के अंदर थोड़ा सा भी पानी ना रहे। साथ ही यहाँ पे एक बाउल ले लेंगे, इसके अंदर आधा कप बेसन ऐड करेंगे। बेसन को थोड़ा सा हम मिक्स कर लेंगे। जब यहाँ पे अच्छी तरह से बेसन मिक्स हो जाएगा तो बेसन के अंदर आपने थोड़ा सा नमक ऐड कर देना है, टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। यहाँ पे मैं 1 टीस्पून नमक डाल रही हूँ। थोड़ा सा हम इसके अंदर डाल देंगे चिली सॉस। अगर आपके पास केचप है, टमाटो केचप, तो आप वो भी डाल सकते हैं। मेरे पास चिली सॉस थी तो मैंने वो ही डाल दिया है। डालने के बाद 1 चम्मच मैंने चिली सॉस डाली है। डालने के बाद इसके अंदर पानी डालेंगे और एक इसका पतला सा बैटर हमने तैयार करना है। बैटर जो है वो आपने थिक नहीं करना, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं कर देना और ना ही बहुत ज़्यादा जो है वो पानी टाइप करना है, बल्कि थोड़ा सा दरमियाना रख के तैयार करेंगे, ताकि जब हम इनको अपने पोटैटोज़ के ऊपर लगाएं तो ये इसके ऊपर चस्पा हो जाएं, आसानी से लग जाएं। थोड़ा सा पानी मज़ीद डालेंगे और अच्छी तरह से हम इसको बीट कर लेंगे, ताकि कोई गुठली भी ना बने और उसके साथ साथ इसकी मिक्सिंग भी अच्छी तरह से हो जाए। यहाँ पे जो है पतला सा हमारा बैटर रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं, चम्मच की मदद से मैं आपको चेक करवाती हूँ। ये आप देख सकते हैं कितना पतला सा बैटर है। और बैटर को साइड पे करेंगे। साथ ही यहाँ पे मैंने ले ली है अपने दोबारा से वहीं पोटैटोज़ पीसेस। यहाँ पे मैंने लकड़ी की स्टिक्स ली हैं, जो कि हमें शॉप से आसानी से मिल जाती हैं। आइसक्रीम शॉप से हमें आसानी से ये मिल जाती हैं। आपने ये ले लेनी है और इसके ऊपर पोटैटो के पीसेस जो हैं वो चढ़ा देने हैं। आपकी अपनी मर्ज़ी है, आप जैसे मर्ज़ी करके ये पीसेस जो हैं इसके ऊपर चढ़ा दें, लेकिन आपने पीसेस का ध्यान रखना है, तोड़ने बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि इनको पूरा पूरा और आराम के साथ सारे पीसेस आपने इसके ऊपर चढ़ा देने हैं और एक खूबसूरत सी स्टिक आपने रेडी कर लेनी है। यहाँ पे जो है एक ट्विस्टर हमारा रेडी है, उसको साइड पे कर दिया है मैंने। ये आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत सा रेडी हुआ है। बिल्कुल इसी तरह से आपने बाकी के भी सारे रेडी करके तो रख लेने हैं। इसी तरह से हम एक और स्टिक लेंगे और उसके ऊपर भी अपने सारे पोटैटो के पीसेस जो हैं वो चढ़ा देंगे। पीसेस अगर यहाँ पे थोड़े मोटे होंगे तो बिल्कुल भी नहीं स्टिक के ऊपर चढ़ेंगे, बल्कि बहुत ज़्यादा जो है वो चौड़े हो जाएंगे और टूट भी जाएंगे। इसलिए आपने बारीक बारीक पीसेस करने हैं, ताकि आसानी से इसके ऊपर चढ़ जाए। उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे मैंने थोड़ा सा मैदा लिया है, 2 टेबलस्पून मैदा लिया है। मैदे को हमने इसके ऊपर चढ़ा देना है। बहुत ज़्यादा आपने मैदा नहीं लगाना, बल्कि आपने हाथों की मदद से थोड़ा थोड़ा सा इसके ऊपर डाल देना है, ताकि बारीक बारीक सा इसके ऊपर लग जाए।
सारे पीसेस के ऊपर, सारे ट्विस्टर्स के ऊपर मैंने अच्छी तरह से मैदा जो है वो डाल दिया है, छिड़क दिया है मैदा। छिड़कने के बाद आपने क्या करना है, ट्विस्टर्स को आपने साइड पे कर देना है। और अब हम चलते हैं चूल्हे की तरफ। एक तरफ मैंने यहाँ पे फ्लेम जो है वो ऑन करके कढ़ाई चढ़ा दिया, दूसरी तरफ आपने ट्विस्टर के ऊपर अच्छी तरह से जो है वो बेसन की तह लगा देनी है। यहाँ पे जो है हमारी कढ़ाई के अंदर ऑयल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। आपने वो ट्विस्टर उठा के ऑयल के अंदर डाल देना है, ध्यान से आपने डालना है ताकि आपका हाथ ना जल जाए। एक ट्विस्टर डालेंगे, उसके साथ ही दूसरा डाल देंगे। यहाँ पे जो है हमारा छोटे साइज़ वाला पीस रेडी हो चुका है, अच्छी तरह से दोनों तरफ से गोल्डन हो चुका है। इसको बाहर निकाल लेंगे। इसको फ्राई करने में मुझे तकरीबन 1 मिनट लगा है। 30 सेकंड मैंने एक तरफ से पकाया और 30 सेकंड ही दूसरी तरफ से। बारीक बारीक तय आलू की, इसलिए फटाफट से फ्राई हो चुकी हैं। मीडियम फ्लेम के ऊपर आपने फ्राई करने हैं, सारी इसी तरह से फ्राई कर लेते हैं। तो लीजिए यहाँ पे जो है हमारी क्रिस्पी सी और मज़ेदार से पोटैटो ट्विस्टर्स की रेसिपी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। बहुत ज़्यादा मज़ेदार बनी है, आपको ज़रूर पसंद आएगी, एक दफ़ा ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बच्चों को आप लंच बॉक्स में भी बना के दे सकते हैं, वैसे भी आप दोपहर के टाइम बच्चों को बना कर दें, वो बहुत ज़्यादा इसको पसंद करेंगे और बहुत शौक़ से खाएँगे। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और यहाँ पे मैं आपको याद करवा दूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और एक खूबसूरत सा कमेंट करके आपने लाजमी जाना है। मुझे दें इजाज़त, मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए रखिएगा अपना ख्याल और दुआओं में रखिएगा याद। अल्लाह हाफिज़।